हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है फार्मा प्लस चैनल पर। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में, ड्राई कफ और वेट कफ, और हमें इनमें कौन कौन सी सिरप लेनी चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कफ गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होते हैं। यह अपने आप में कोई डिजीज़ नहीं होकर दूसरी डिजीज़ का सिम्टम है। दोस्तों, जो खांसी होती है वो अपने आप में कोई बीमारी नहीं होती है, यह हमें दूसरी बीमारी को दर्शाती है। जैसे हम ज़्यादा फ्राइड फूड खा लेते हैं और ज़्यादा गर्म वस्तुएं खा लेते हैं तो हमारे फेफड़ों में कफ उत्पन्न हो जाता है और हमारे फेफड़ों में वो सूख जाता है, जिसके कारण हमें सूखी खांसी हो जाती है। और हमें गले में इन्फेक्शन होने के कारण भी हमें कभी कभी हल्की खांसी भी हो जाती है। और इससे आगे है टाइप्स ऑफ कफ्स। यह दो प्रकार की होती है, ड्राई कफ सूखी खांसी और वेट कफ बलगम वाली खांसी। ड्राई कफ में सेप्टम नहीं आता है, इसमें बहुत ज़्यादा खांसने पर थोड़ा बहुत म्यूकस बाहर निकलता है और चेस्ट में थोड़ी बहुत कंजेशन वगैरह होती है। और जो वेट कफ होता है इसमें सेप्टम अधिक मात्रा में बाहर निकलता है और जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम की म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसमें थोड़ी बहुत सेंसिटिविटी हो जाती है, जिसकी वजह से इसमें म्यूकस बहुत ज़्यादा बाहर निकलता है। इससे आगे है इंस्ट्रक्शंस। खांसी होने पर हमें कैसा पानी पीना चाहिए और कैसा खाना खाना चाहिए। खांसी होने पर हमें हल्का गर्म पानी पीना चाहिए और पेशेंट को ज़्यादा स्पाइसी फूड नहीं खाना चाहिए और फ्राई फूड जो तली चीज़ें होती हैं वो नहीं खानी चाहिए और पेशेंट को न्यूट्रिशन डाइट लेनी चाहिए। और आगे है ट्रीटमेंट। इसमें बात करेंगे कफ सिरप्स की जो खांसी में यूज़ किए जाते हैं। ड्राई कफ सूखी खांसी के लिए इसमें एक सिरप लिया गया है जिसका नाम है जिडेक्स, और इसमें जो सॉल्ट होता है उसमें होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेरामाइन मैलेट। आप सभी को जिस सिरप में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन सॉल्ट मिलेगा वो हमेशा ड्राई कफ में यूज़ होता है, और क्लोरफेरामाइन को शॉर्ट फॉर्म CPM होती है जो कि रनिंग नोज़ और वाटर आइज के लिए यूज़ होता है। ये दोनों कॉम्बिनेशन ड्राई कफ में यूज़ किए जाते हैं। और इससे आगे है एलेक्स सिरप जो कि ग्लेनमार्क कंपनी की होती है। इसमें सॉल्ट होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड और फेनिलरेफाइरिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेरामाइन माइलेट। इन तीनों का कॉम्बिनेशन भी ड्राई कफ के लिए यूज़ होता है। यह सिरप भी ड्राई कफ में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। और इससे अगली सिरप है ग्रिलिंटस DX जिसमें सॉल्ट होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेरामाइन माइलेट। ये भी ड्राई कफ में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली सिरप होती है। और इससे आगे है वेट कफ बलगम वाली खांसी के लिए ट्रीटमेंट। सबसे पहले है TusQ-X+ सिरप जिसमें सॉल्ट होता है एम्ब्रोक्सोल, गोफेंसिन और टर्ब्यूटालाइन। जो एम्ब्रोक्सोल सॉल्ट होता है यह रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट डिसऑर्डर में यूज़ किया जाता है। ये म्यूकोलाइट मेडिकेशन होती है। इस जो एम्ब्रोक्सोल सॉल्ट होता है इसी की वजह से जो हमारे जो फेफड़े होते हैं जिसमें कफ जम जाता है यही इसे बाहर निकालने का काम करता है। इससे आगे है गोफेंसिन सॉल्ट। इसको एक्सपेक्टोरेंट्स भी कहते हैं। यह जब हम सांस लेते हैं खांसी में जो हमें सांस लेने में दिक्कत होती है तो यह उसको क्लियर करने का काम करता है। और टर्ब्यूटालिन यह यूज़ होती है सिम्टम ऑफ कफ जो ब्रोंचोस्पाज होता है यह उसमें यूज़ होती है। इससे आगे है ग्रिलिंटस BM। इसको मैन्युफैक्चर करती है फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। इसमें सॉल्ट होता है टर्ब्यूटालिन सल्फेट, ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड। यह भी जो बलगम वाली खांसी होती है उसमें सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है। इससे अगली सिरप है ब्रोजिडेक्स जो कि मैन्युफैक्चर की जाती है डॉक्टर रेड्डीज़ लेबोरेटरी लिमिटेड कंपनी के द्वारा। इसमें सॉल्ट होता है टर्ब्यूटालिन सल्फेट, ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड और गोफेंसिन। ये सिरप भी वेट कफ में यूज़ की जाती है। यह भी डॉक्टर के द्वारा लिखी जाती है। तो गाइज़, इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है ड्राई कफ के लिए 3 सिरप और वेट कफ के लिए 3 सिरप। वैसे इसी सॉल्ट में आप सभी को और भी ब्रांड नेम से मार्केट में मिल जाएंगे। तो कैसी लगी आप सभी को ये वीडियो? आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें।